Hello dear students, welcome to my video lecture. So in previous lecture I have explained Laplace transform. Now from this video lecture I am going to explain you inverse Laplace transform. Before saying inverse Laplace transform or its formulae, we can see the definition. Okay, so as you know the definition of Laplace transform. So Laplace transform of f of t is denoted by f of s. And it can be defined as integration from 0 to infinity e to the power minus st f of t dt. Okay, so this is about definition of Laplace transform. Now, what about inverse Laplace transform? So, if I apply Laplace inverse on both sides, then what happens? So, by applying Laplace inverse, here we get this L inverse of L f of t equals to L inverse of f of s. Now, L inverse and L. So, Laplace inverse and Laplace. If we apply both operators or both transformations simultaneously, then their effect get cancelled. So, L inverse and L get cancelled. So, simply remain here f of t. Okay, and that's why Laplace inverse of f of s is denoted by what? F of t. Because here we are going to concern this inverse Laplace transform. So, inverse Laplace of f of s को ही हम denote करते हैं f of t से. Okay, so अगर आपने देखा होगा starting से ही हमने यहाँ पर Laplace transform ही consider किया था and from that Laplace transform here we go towards inverse Laplace transform, right? Same thing happened for their standard results. As we all know the standard results of Laplace transform. Okay, जैसे कि आपने देखा है कि 1 का Laplace transform होता है 1 by s, e raised to at का होता है 1 by s minus a and so on. So, on these functions we apply Laplace inverse. Okay, so simply by applying Laplace inverse on both sides, you will get the standard results of inverse Laplace transform. Okay, so function matlab humne yahan par liye hue hai f of t. And this Laplace transform means capital F of s. Okay, so agar hum Laplace inverse apply karte hai dono taraf. ठीक है दोनों तरफ लैपलास ट्रांसफॉर्म हाँ दीज आर द फंक्शंस एंड दीज आर द लैपलास ट्रांसफॉर्म्स. ओके तो यहाँ पर देखिए जैसे आप डेरिवेटिव के फॉर्मूला से इंटीग्रेशन का फॉर्मूला कंस्ट्रक्ट करते हैं इन सिमिलर फैशन हियर वी कंस्ट्रक्ट फॉर्मूली ऑफ इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म. जैसे कि 1 का लैपलास ट्रांसफॉर्म होता है 1 बाय एस तो यहाँ पर हम उल्टा लेंगे कि लैपलास इनवर्स ऑफ 1 बाय एस क्या होगा 1. ओके तो फर्स्ट फॉर्मूला इज लैपलास इनवर्स ऑफ 1 बाय एस इज 1. ओके देन सेकंड वन e रेस टू at का लैपलास ट्रांसफॉर्म होता है 1 बाय s माइनस a. इन सिमिलर वे लैपलास इनवर्स ऑफ 1 अपॉन s माइनस a लेंगे हम e टू द पावर at. देन थर्ड रिजल्ट लैपलास इनवर्स ऑफ 1 अपॉन s प्लस a होगा. अब यहां पर सिर्फ क्या होगा साइन चेंज होगा सो इट इज e टू द पावर माइनस at. देन नेक्स्ट रिजल्ट इज as we know लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ cos at क्या होता है s बाय s स्क्वायर प्लस a स्क्वायर. दैट मींस लैपलास इनवर्स ऑफ s बाय s स्क्वायर प्लस a स्क्वायर क्या होगा cos at. ओके सो लैपलास इनवर्स ऑफ 1 अपॉन सॉरी s अपॉन s स्क्वायर प्लस a स्क्वायर हम लेंगे cos at. ओके वैसे हमने हाइपरबोलिक cos at के लिए भी लिया हुआ था राइट. सो cos हाइपरबोलिक cos at मतलब cos h at के लिए सिर्फ क्या चेंज होता है इंस्टेड ऑफ पॉजिटिव साइन इन डिनोमिनेटर देयर इज नेगेटिव साइन. ओके सो फ्रॉम दिस फॉर्मूला वी कैन कंस्ट्रक्ट Laplace inverse of s by s square minus a square and that is what hyperbolic cos at. Okay, then next result is Laplace inverse of basically
साइन 80 का लैप्लास ट्रांसफॉर्म होता है a अपॉन s स्क्वायर प्लस a स्क्वायर, बट a तो कांस्टेंट है राइट। तो अगर मैंने लैप्लास इनवर्स ऑफ a अपॉन s स्क्वायर प्लस a स्क्वायर लिया तो मुझे क्या मिलेगा, साइन 80। बट अगर मैं लैप्लास इनवर्स ऑफ 1 अपॉन s स्क्वायर प्लस a स्क्वायर लेती हूं तो क्या होगा, न्यूमरेटर का जो a है इधर शिफ्ट हो जाएगा, सो इट गेट डिवाइडेड। ओके एंड दैट्स व्हाई लैप्लास इनवर्स ऑफ 1 बाय s स्क्वायर प्लस a स्क्वायर आएगा sin 80 बाय a। ओके सिमिलरली वी कैन कंस्ट्रक्ट द फार्मूला ऑफ 1 अपॉन s स्क्वायर माइनस a स्क्वायर। ओके सो नेक्स्ट रिजल्ट इज, सो अगेन हियर वी कैन राइट फंक्शन and in this column I can write inverse Laplace transform. Okay, so seventh result is Laplace inverse of 1 by s square minus a square hoga hyperbolic sin 80, hyperbolic sin 80 by a. Okay, and next one, तो जैसे कि लैप्लास ट्रांसफॉर्म ऑफ टी टू द पावर एन होता है गामा, गामा एन प्लस वन अपॉन एस टू द पावर एन प्लस वन, और यू मे राइट एन फैक्टोरियल बाय एस टू द पावर एन प्लस वन। नाउ इंस्टेड ऑफ पावर एन प्लस वन, अगर मैंने पावर एन कंसिडर कर ली, यहां पर अगर मैंने पावर एन कंसिडर कर ली, देन इट रेफर्स टू द लैप्लास ट्रांसफॉर्म ऑफ टी टू द पावर एन माइनस वन। ओके तो इसी से अगर मैं फॉर्मूला कंस्ट्रक्ट करती हूँ तो मुझे मिलेगा यहाँ पर लैप्लास इनवर्स ऑफ एन फैक्टोरियल अपॉन एस टू द पावर एन प्लस वन क्या होगा, टी रेस टू पावर एन, या तो फिर एन प्लस वन लेना अगर आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है तो यू मे कंसिडर और यू मे डिक्रीज दिस पावर बाय वन, तो यहाँ पर भी आपको क्या मिलेगा एन माइनस वन फैक्टोरियल। ओके so its Laplace inverse is t to the power n minus 1, या तो फिर n minus 1 factorial क्या है, constant है, आप इधर भी shift कर सकते हैं, so you may write this same result as a Laplace inverse of 1 upon s to the power n होगा t raised to n minus 1 upon n minus 1 factorial, या तो फिर आप same formula gamma के form में भी लिख सकते हैं, so you may write it as t to the power n minus 1 by gamma of n. Okay, so this is about all the standard results. So इस तरह से अगर आपके लैप्लास ट्रांसफॉर्म के फॉर्मूले अच्छे से लर्न है then you can easily construct the formulae of inverse Laplace transform. एंड सेम थिंग हैपन फॉर प्रॉपर्टीज, तो जैसे कि हमने देखा था लैप्लास ट्रांसफॉर्म में फॉर शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, देन वी हैव सीन डेरिवेटिव प्रॉपर्टी, वी हैव सीन इंटीग्रेशन प्रॉपर्टी, मल्टीप्लीकेशन बाय टी प्रॉपर्टी, डिविजन बाय टी प्रॉपर्टी। इन सिमिलर वे हियर वी कैन सी सम ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ इनवर्स लैप्लास ट्रांसफॉर्म। ओके तो सेम तरीके से हम यहाँ पर प्रॉपर्टीज भी देखने जा रहे हैं। ओके सो some properties of inverse Laplace transform. ओके तो जैसे कि हमने देखा था फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, लैप्लास ट्रांसफॉर्म की फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी क्या थी, अगर आपके फंक्शन को सम एक्सपोनेंशियल फंक्शन से मल्टीप्लाई किया है लाइक लैप्लास ट्रांसफॉर्म ऑफ e रेस टू ए टी इनटू एफ ऑफ टी, ठीक है, किसी फंक्शन को अगर एक्सपोनेंशियल टर्म से मल्टीप्लाई किया है तो हम क्या करते थे, जो एफ ऑफ टी का लैप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होता है एफ ऑफ एस, तो इस एफ ऑफ एस में हम एस को रिप्लेस कर देते हैं एस माइनस ए से, राइट। सो दिस इज फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, अगर यहाँ आपकी पावर निगेटिव है तो यहाँ पर पॉजिटिव साइन आएगी। ओके सो सेम थिंग हैपन इन इनवर्स लैप्लास ट्रांसफॉर्म, तो यहाँ पर हम उल्टा अप्लाई करेंगे, सो लैप्लास इनवर्स ऑफ एफ ऑफ एस माइनस ए क्या होगा, अगर आपके पास एस माइनस ए का फंक्शन है तो उसका इनवर्स लैप्लास ट्रांसफॉर्म आपको क्या मिलेगा,
e raised to a t into f of t. Okay, so here first shifting property is inverse Laplace transform of f of s minus a aata hai e raised to a t into f of t. Okay, in similar way अगर आपके पास यहां पर फंक्शन है s प्लस a का तो सिर्फ क्या चेंज होगा, पावर नेगेटिव हो जाएगी. सो e टू द पावर माइनस a t इनटू f ऑफ t, और f ऑफ t क्या डिनोट करता है, सो हियर f ऑफ t डिनोट व्हाट, लैपलेस इनवर्स ऑफ f ऑफ s. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी. This is first shifting the property of inverse Laplace transform. Okay, तो आपने देखा है कि कितनी इजी भी हमने इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म की भी प्रॉपर्टीज यहां पर कंस्ट्रक्ट की हुई है. ओके, नाउ वी कैन सी द चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी ऑफ इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म, जैसे कि हमने लैपलास ट्रांसफॉर्म में देखी थी चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी. ओके, so change of scale property is this was a first shifting property. Now second is change of scale property of inverse Laplace transform. ये सभी inverse Laplace transform की properties हैं. तो लैपलेस ट्रांसफॉर्म में हमने देखी थी प्रॉपर्टी, क्या थी प्रॉपर्टी, कि लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ एफ ऑफ टी बाय ए, लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ एफ ऑफ टी बाय ए क्या होता है, ए इंटू एफ ऑफ ए टी, राइट. यहां पर उल्टा होगा और ए जो है दिस इज कॉन्स्टेंट, सो यू मे शिफ्ट दिस ए टूवर्ड्स लेफ्ट साइड. तो अगर इस ए को मैंने लेफ्ट में शिफ्ट कर दिया तो यहां पर आ जाएगा आपका 1/a. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, दोनों साइड में एल इनवर्स अप्लाई करते हैं. तो अगर मैंने यहां पर एल इनवर्स अप्लाई किया तो एल और एल इनवर्स क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा. सो हियर यू विल गेट 1/a इनटू एफ ऑफ टी बाय ए, और यहां पर आपको मिलेगा एल इनवर्स ऑफ, सॉरी यहां पर एस के फॉर्म में होता है एफ ऑफ ए एस. Okay, so this is change of scale property. Okay, so remember Laplace inverse of f of a s is 1/a into f of t by a. So this is change of scale property of inverse Laplace transform. Okay, also we have seen multiplication by t property, division by t property, etc., etc. Okay, now next is name of the third property is division by S property. Division by S property of inverse Laplace transform. अब ये property कौन सी है, हमने Laplace transform में तो multiplication by T property देखी थी, division by T property देखी थी, right? But here we are talking about division by S property. तो देखिए, अगर आपको याद है तो मैंने एक इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टी ली थी लैपलेस ट्रांसफॉर्म में. सो लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ इंटीग्रेशन, सो सी लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू टी एफ ऑफ टी डी टी, सो यहां पर हम लेते थे 1/s इंटू एफ ऑफ एस, या तो फिर आप इसी को ही लिख सकते हैं एफ ऑफ एस बाय एस, राइट. So this was the integration property of Laplace transform. तो फिर से अगर मैंने दोनों साइड में L inverse apply कर दिया तो क्या होगा, so here L inverse and L get cancel, so here you will get Laplace inverse of f of s by s. तो देखिए यहां पर s क्या है, divide है. तो अगर किसी function को s से divide किया है तो f of s by s क्या आता है, इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू टी एफ ऑफ टी डी टी. ओके, तो डिविजन बाय प्रॉपर्टी क्या है, अगर एस से डिवाइड किया है तो डिविजन में हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन लेते हैं.
बट इंटीग्रेशन का लिमिट क्या है, रिमेंबर इट इज फ्रॉम जीरो टू टी. ओके, सो दिस इज अबाउट डिविजन बाय एस प्रॉपर्टी. एंड लास्ट प्रॉपर्टी ऑफ इनवर्स लैपलेस ट्रांसफॉर्म इज डेरिवेटिव प्रॉपर्टी. सो डेरिवेटिव प्रॉपर्टी, एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, डेरिवेटिव प्रॉपर्टी. तो अगर आपको याद है कि हमने देखा था मल्टीप्लीकेशन प्रॉपर्टी देखी थी हमने लैपलेस ट्रांसफॉर्म की, मल्टीप्लीकेशन प्रॉपर्टी. तो व्हाट वाज दैट मल्टीप्लीकेशन प्रॉपर्टी? सो वंस रिकॉल द मल्टीप्लीकेशन प्रॉपर्टी. सो इट वाज लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ टी रेस्ट टू पावर एन, एफ ऑफ टी होता था माइनस वन टू द पावर एन इंटू डी एन बाई डी एस एन ऑफ एफ ऑफ एस. राइट, नाउ इंस्टेड ऑफ राइटिंग दिस प्रॉपर्टी फॉर दिस nth पावर, मैं अगर n को 1 से रिप्लेस करती हूँ तो मुझे मिलता है लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ t एफ ऑफ t. इधर भी हम n को 1 से रिप्लेस करेंगे तो मिलेगा माइनस वन, दैट इज सिंपली माइनस है, इंटू एन को फिर से 1 से रिप्लेस करते हैं तो डी डी एस ऑफ एफ ऑफ एस. ओके, फिर से क्या करेंगे हम, एल इनवर्स अप्लाई कर देंगे दोनों साइड में. तो एल इनवर्स अप्लाई करने पर लैपलेस और एल इनवर्स गेट कैंसिल एंड हेंस हियर वी गेट लैपलेस इनवर्स ऑफ डेरिवेटिव ऑफ, हाँ अब ये जो निगेटिव साइन है आप इसे शिफ्ट कर सकते हैं बिकॉज इट इज कॉन्स्टेंट, सो आई शिफ्ट इट टुवर्ड्स अनदर साइड एंड हेंस लैपलेस इनवर्स ऑफ डेरिवेटिव ऑफ एफ ऑफ एस क्या आता है, माइनस टी एफ ऑफ टी. ओके, सो रिमेंबर दिस प्रॉपर्टी, लैपलेस इनवर्स ऑफ derivative of f of s is minus t into f of t. और f of t क्या होता है, where अगर मुझे f of t find करना है तो हम क्या करेंगे, f of s का लैपलेस इनवर्स लेंगे. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट प्रॉपर्टीज ऑफ इनवर्स लैपलेस ट्रांसफॉर्म. ओके, अब ये डेरिवेटिव प्रॉपर्टी आपको कब यूज करनी है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बिकॉज मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस डेरिवेटिव प्रॉपर्टी से सॉल्व होते हैं. मतलब जिन फंक्शन का आप डायरेक्टली लैपलेस इनवर्स नहीं निकाल सकते हैं सो उनके लिए हम डेरिवेटिव प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं. फॉर एग्जाम्पल अगर आपको पूछा है कि फाइंड लैपलेस इनवर्स ऑफ टैन इनवर्स ऑफ एस, so as you have seen all the standard results, there is no standard result for Laplace inverse of tan inverse of s. But अगर मैंने tan inverse of s को differentiate किया तो what is derivative of tan inverse s? It is 1 by s square plus 1. Right? So इसे differentiate करने के बाद आपको क्या मिलता है, so d ds of this tan inverse s is 1 by s square plus 1. Okay. And we know the Laplace inverse of 1 upon s square plus 1 is sin t. Kya hota hai iska Laplace inverse? Sin t. Okay. Now if you apply Laplace inverse on both sides. Ek example hi humne yahan par solve kar liya hai. So by applying Laplace inverse, we get this expression, right? और जैसे कि हमने देखा है कि लैपलेस इनवर्स ऑफ डेरिवेटिव ऑफ एफ ऑफ एस क्या होता है, माइनस टी इंटू एफ ऑफ टी. मतलब हम इस लेफ्ट साइड को रिप्लेस कर देंगे माइनस टी इंटू एफ ऑफ टी से. ठीक है, अब एफ ऑफ टी क्या डिनोट करता है, एफ ऑफ टी डिनोट लैपलेस इनवर्स ऑफ एफ ऑफ एस. एफ ऑफ एस मतलब आपने जिस फंक्शन को डिफरेंशिएट किया है, कौन से फंक्शन को हमने डिफरेंशिएट किया है, टैन इनवर्स एस को डिफरेंशिएट किया है. राइट, हाँ, सो यहां पर आपको मिलेगा, सो दिस इंप्लाय माइनस, हाँ, माइनस टी इंटू एफ ऑफ टी इज इक्वल्स टू, इसका लैपलेस इनवर्स आता है साइन ए टी. ओके,
एंड हिंस वैल्यू ऑफ दिस एफ ऑफ टी की वैल्यू आपको मिलती है, अगर ये माइनस टी इधर शिफ्ट किया सो इट इज माइनस साइन ए टी अपॉन टी, सो दिस इज रिक्वायर्ड लैपलास इनवर्स। ओके, सो इस तरह से अगर किसी फंक्शन का डायरेक्टली आपको इंटीग्रेशन नहीं निकालते आता है देन वी कैन यूज दिस डेरिवेटिव प्रॉपर्टी। ओके, अल्सो अगर आपके पास लॉगरिथमिक फंक्शन है तो लॉगरिथमिक फंक्शन का भी आप डायरेक्टली लैपलास इनवर्स नहीं ले सकते। लाइक अगर मुझे लैपलास इनवर्स ऑफ log of s plus 1 निकालना है then it is not possible, right? But अगर इसके मैंने differentiation दिया, derivative of log s plus 1 क्या आता है? So its derivative is 1 by s plus 1, right? और अगर आप दोनों तरफ आप Laplace inverse apply करते हैं then you can easily get its Laplace inverse. इसका Laplace inverse क्या होता है? e to the power minus और इसकी वैल्यू आती है माइनस टी एफ ऑफ टी इक्वल्स टू ई टू द पावर माइनस टी। और हमें इस फंक्शन का लैप्लास इनवर्स चाहिए, मतलब हमें इसका मींस वी आर गोइंग टू फाइंड वैल्यू ऑफ एफ ऑफ टी, तो इसी से हमें एफ ऑफ टी की वैल्यू भी मिलती है। तो एफ ऑफ टी होगा ई टू द पावर माइनस टी अपॉन माइनस टी। ओके, सो इन दिस वे वी कैन अप्लाई दिस डेरिवेटिव। तो आई होप आपको ये सभी प्रॉपर्टीज सभी स्टैंडर्ड रिजल्ट्स समझ में आए होंगे। सो फॉर बिफोर स्टार्टिंग द प्रिपरेशन ऑफ इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म यू कैन गो थ्रू केयरफुली गो थ्रू द लैपलास ट्रांसफॉर्म। ओके, यू कैन गो थ्रू द ऑल द स्टैंडर्ड रिजल्ट्स ऑल द प्रॉपर्टीज केयरफुली। ओके, देन एंड देन ओनली यू विल अंडरस्टैंड दिस इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म। ओके, नाउ आई विल टेक फ्यू एग्जांपल्स। So first example is find Laplace inverse of log s square plus a square by s square plus b square। जैसे कि मैंने बताया था logarithmic function का Laplace inverse directly हम नहीं ले सकते, so for that we use derivative property। Okay, तो सबसे पहले हम given function को f of s से denote करेंगे। और एक चीज आपको observe करनी है कि जो Laplace inverse होता है, Laplace inverse is फंक्शन मतलब जिस फंक्शन का आप लैपलास इनवर्स लेते हैं दैट इज द फंक्शन ऑफ एस। और लैपलास ट्रांसफॉर्म लेते वक्त हम एफ ऑफ टी मतलब टी के फंक्शन का लैपलास ट्रांसफॉर्म लेते हैं और उसका जो रिजल्ट आता है जो आउटपुट आता है दैट इज द फंक्शन ऑफ एस। बट यहाँ पर आपका जो आउटपुट मतलब आंसर आएगा दैट विल बी इन टर्म्स ऑफ टी, आंसर टी के फॉर्म में आना चाहिए। ठीक है, ये इस चीज का आपको ध्यान रखना है ना। सी डायरेक्टली हम लैपलास इनवर्स नहीं निकाल सकते, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिफरेंशिएट दिस फंक्शन और फिर से यहाँ पर लॉग ए बाय बी का अगर प्रोडक्ट लगाते हैं तो इट कैन बी रिटन एज लॉग एस स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस लॉग एस स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। नाउ वी डिफरेंशिएट बोथ साइड्स सो वी गेट डी डी एस ऑफ एफ ऑफ एस आएगा। सो लॉग एस स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर का डेरिवेटिव आता है ट्वाइस एस बाय एस स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस सेम यहाँ पर डेरिवेटिव आएगा ट्वाइस एस बाय एस स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। अब आप यहाँ पर टू तो कांस्टेंट है बट एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर का आप लैपलास इनवर्स ले सकते हैं। इसका लैपलास इनवर्स क्या होता है? कॉस ए टी। मीन्स अब आप इस फंक्शन पर लैपलास इनवर्स अप्लाई कर सकते हैं बिकॉज इट इज इन सिंप्लीफाइड फॉर्म। ओके, नाउ अप्लाई लैपलास इनवर्स ऑन बोथ साइड्स सो हमें मिलेगा लैपलास इनवर्स ऑफ डी डी एस ऑफ एफ ऑफ एस इक्वल्स टू लैपलास इनवर्स ऑफ अब लैपलास इनवर्स राइट साइड पर अप्लाई हो जाएगा सो ट्वाइस एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस लैपलास इनवर्स ऑफ ट्वाइस एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। ओके, अब जैसे कि हमने डेरिवेटिव प्रॉपर्टी देखी है सो बाय डेरिवेटिव प्रॉपर्टी ऑफ इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म
क्या होती है डेरिवेटिव प्रॉपर्टी, लाप्लास इनवर्स ऑफ टी डी एस ऑफ एफ ऑफ एस क्या होता है माइनस टी इंटू एफ ऑफ टी. ओके सो दैट्स व्हाई वी रिप्लेस दिस लेफ्ट हैंड साइड. अब हम इसे रिप्लेस कर देंगे माइनस टी इंटू एफ ऑफ टी. ओके सो इक्वल्स टू. अब हम राइट साइड की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर टू तो कॉन्स्टेंट है एज इट इज रखते हैं एंड एस बाय एस स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर का लैपलेस इनवर्स होता है कॉस ए टी. सिमिलरली लैपलेस इनवर्स ऑफ सेकेंड टर्म इज टू इंटू कॉस बी टी. ओके बट आवर एम इज टू फाइंड ओनली वैल्यू ऑफ एफ ऑफ टी. सो हम इस माइनस टी को राइट साइड में शिफ्ट कर देंगे एंड हेंस required Laplace inverse is f of t equals to 2 cos a t minus 2 cos b t upon minus t. Okay, so this is required inverse Laplace transform. Okay, now I will take more examples. So second example is find Laplace inverse of one by two log s minus one. upon s plus one. Okay. फिर से डायरेक्टली आप इसका लैपलेस इनवर्स नहीं निकाल सकते. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिनोट आवर फंक्शन बाय एफ ऑफ एस इज वन बाय टू लॉग एस माइनस वन अपॉन एस प्लस वन या तो फिर आप इसे स्प्लिट कर देंगे लॉग एस माइनस वन माइनस लॉग एस प्लस वन से. ओके और वन बाय टू तो दोनों टर्म को मल्टीप्लाई होगा सो इट इज वन बाय टू लॉग एस माइनस वन माइनस वन बाय टू लॉग एस प्लस वन. ठीक है अब आप नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे इसे डिफ्रेंशिएट कर देंगे. सो डिफ्रेंशिएट बोथ साइड्स विथ रिस्पेक्ट टू एस. So we get dds of f of s equals to ये 1 by 2 तो constant as it is रहेगा into log s minus 1 का derivative आता है 1 by s minus 1 minus 1 by 2 into 1 by s plus 1. Okay now apply Laplace inverse on both sides. So we get L inverse of dds of f of s equals to Laplace inverse of this first term और इसमें भी 1 by 2 क्या है constant है बाहर ले लेंगे और हम Laplace inverse लेंगे सिर्फ 1 by s minus 1 का. same thing happen in second term half into Laplace inverse of 1 by s plus 1. now by derivative property यहाँ पर फिर से derivative property लग जाएगी बट ये प्रॉपर्टीज मेंशन करना जरूरी है. ओके सो बाय डेरिवेटिव प्रॉपर्टी ऑफ इनवर्स लैपलेस ट्रांसफॉर्म सो लैपलेस इनवर्स ऑफ डी डी एस ऑफ एफ ऑफ एस क्या होगा माइनस टी एफ ऑफ टी इक्वल्स टू हाफ इनटू अब वन अपॉन एस माइनस ए का लैपलेस इनवर्स मालूम है इट इज ई टू द पावर ए टी. अगर आप यहाँ पर निगेटिव साइन है एस माइनस ए के लिए हम लेते हैं एक्सपोनेंशियल की पॉजिटिव पावर. अगर यहाँ पर s प्लस ए की टर्म है तो एक्सपोनेंशियल में आ जाती है निगेटिव पावर साइंस अपोजिट है इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है. तो यहाँ पर निगेटिव पावर होने के कारण इसका आंसर आएगा पॉजिटिव पावर के फॉर्म में सो e टू द पावर 1t. सो 1t मतलब सिर्फ t माइनस हाफ इनटू यहाँ पर पॉजिटिव पावर है मतलब लैपलेस इनवर्स का आंसर निगेटिव पावर के फॉर्म में आएगा सो e टू द पावर माइनस 1 इंटू टी दैट इज ई टू द पावर माइनस टी. अब सिर्फ एफ ऑफ टी चाहिए सो एफ ऑफ टी होगा यहाँ पर आप हाफ कॉमन भी ले सकते हैं या तो फिर एज इट इज भी रख सकते हैं सो 1 बाय 2 इंटू अगर कॉमन ले लिया तो ई टू द पावर टी माइनस ई टू द पावर माइनस टी. अब ये माइनस टी यहाँ पर डिवाइड हो जाए. ओके सो दिस इज रिक्वायर्ड इनवर्स लैपलेस ट्रांसफॉर्म. ओके
टेक वन मोर एग्जाम्पल. तो आपको एक आइडिया आ चुकी होगी कि हाउ वी कैन अप्लाई द प्रॉपर्टीज. ओके नाउ आई विल टेक वन मोर एग्जाम्पल. So show that example is show that Laplace inverse of 1 by s into log of 1 plus 1 by s square is equals to integration from 0 to t 2 by u into 1 minus cos u du. ओके तो हमें लैपलास इनवर्स किसका निकालना है 1 by s into log 1 plus 1 by s square. तो यहां पर कौन सी प्रॉपर्टी अप्लाई होगी? तो सबसे पहली चीज यहां पर किसी फंक्शन को 1 by s से मल्टीप्लाई किया है, 1 by s से मल्टीप्लाई किया है मतलब एक फंक्शन को आपने s से डिवाइड किया है, राइट? So definitely here we apply division by s property. ठीक है, और क्या होती है division by s property? So Laplace inverse of f of s by s होता है integration from 0 to t f of t dt. और फिर से एक बार आपको याद दिलाती हूँ कि f of t क्या denote करता है. So f of t denote what? Laplace inverse of किसका Laplace inverse? लैपलास इनवर्स ऑफ दिस एफ ऑफ एस. और एफ ऑफ एस मतलब क्या है? न्यूमरेटर. और इसे हम इंटीग्रेट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू टी से. ओके दिस एफ ऑफ एस मीन्स व्हाट? न्यूमरेटर. सो इन आवर केस हाउ वी कैन अप्लाई दिस डिवीजन बाय एस प्रॉपर्टी? सो एफ ऑफ एस मतलब 1 बाय एस के साथ में हमारे पास कौन सा फंक्शन है? लॉग 1 प्लस 1 बाय एस स्क्वायर. तो सबसे पहले हमें इसका लैपलास इनवर्स निकालना होगा, बाद में हम इस लैपलास इनवर्स की वैल्यू इस प्रॉपर्टी में रख देंगे. ओके सो सो वी नो और बाय डिवीजन बाय एस प्रॉपर्टी, क्योंकि इस फंक्शन को एस से डिवाइड किया. ओके सो बाय डिवीजन बाय एस प्रॉपर्टी ऑफ इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म. तो यहां पर मैं एक बार लिख लेती हूँ प्रॉपर्टी, लैपलास इनवर्स ऑफ एफ ऑफ एस बाय एस, या तो फिर आप इसे ही लिख सकते हैं 1 बाय एस इंटू एफ ऑफ एस इज इंटीग्रेशन फ्रॉम 0 टू टी एफ ऑफ टी मतलब लैपलास इनवर्स ऑफ लॉग, लैपलास इनवर्स ऑफ व्हाट? यहां पर एफ ऑफ एस एंड देन डी. ठीक है, अब अपने केस में यहां पर क्या है? 1 बाय एस लॉग 1 प्लस 1 बाय एस स्क्वायर, इसका लैपलास इनवर्स आएगा इंटीग्रेशन फ्रॉम 0 टू टी लैपलास इनवर्स ऑफ, अब हम किसका लैपलास इनवर्स निकालेंगे? लॉग 1 प्लस 1 बाय एस स्क्वायर का. ओके और साथ में हम जोड़ देंगे यहां पर डी टी. ठीक है, अब नाउ वी डिनोट इट बाय इक्वेशन नंबर 1. नाउ आवर एम इज टू फाइंड लैपलास इनवर्स ऑफ दिस लॉग 1 प्लस 1 बाय एस स्क्वायर. फिर से क्या आप डायरेक्टली लॉग 1 प्लस 1 बाय एस स्क्वायर का लैपलास इनवर्स निकाल सकते हैं? नहीं. ओके सो अगेन वी डिफरेंशिएट दिस फंक्शन विद रिस्पेक्ट टू एस. ओके अब हमने ऑलरेडी यहां पर एफ ऑफ एस नोटेशन यूज किया हुआ है. सो इंस्टेड ऑफ यूजिंग एफ ऑफ एस नाउ वी यूज एफ वन ऑफ एस. ओके सो लेट एफ वन ऑफ एस हम इस लॉगरिथमिक फंक्शन को कंसिडर कर लेंगे. सो इट इज 1 प्लस 1 बाय एस स्क्वायर. ठीक है, अब थोड़ा सा इसे सिंप्लीफाइड फॉर्म में ले लेते हैं. अगर आप इसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो आपको मिलता है एफ वन ऑफ एस इक्वल्स टू लॉग एस स्क्वायर प्लस 1 अपॉन एस स्क्वायर. नाउ हियर वी यूज लॉग ए अपॉन बी फॉर्मूला. सो
f1 of s is equals to log s square plus 1 minus log s square. और इसी log s square को आप 2 times log s भी लिख सकते हैं. Let me write it as 2 times log s. Now we differentiate both sides and hence we get so by differentiating both sides with respect to x, sorry, yes, we get d ds of f1 of s equals to log s square plus 1 का डेरिवेटिव आता है ट्वाइस s अपॉन s square plus 1 माइनस 2 इनटू log s का डेरिवेटिव आता है 1 by s. ओके, नाउ वी अप्लाई लाप्लास इनवर्स ऑन बोथ साइड्स. सो अप्लाई l इनवर्स ऑन बोथ साइड्स. सो लाप्लास इनवर्स ऑफ d ds ऑफ f1 of s आता है, या तो फिर आप डायरेक्टली इसे माइनस t into f of t से भी रिप्लेस कर सकते हैं. सो अप्लाई लाप्लास इनवर्स ऑन बोथ साइड्स एंड अप्लाई और यूज, हम यहां पर कौन सी प्रॉपर्टी यूज कर रहे हैं, डेरिवेटिव प्रॉपर्टी ऑफ इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म. ठीक है, एक स्टेप में यहां पर स्किप कर देती हूँ या तो फिर कम करती हूँ. तो इसका लैपलेस इनवर्स हम डायरेक्टली रिप्लेस कर देंगे माइनस टी इनटू, अब एफ वन ऑफ एस लिया है तो मैं यहां पर भी एफ वन ऑफ टी लेती हूँ. ठीक है, इक्वल्स टू टू इनटू एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस वन का लैपलेस इनवर्स आता है कॉस ऑफ ए टी, बट ए की वैल्यू क्या है, वन. सो कॉस ऑफ वन टी इज ओनली कॉस टी माइनस टू इंटू वन बाय एस का लैपलेस इनवर्स क्या होता है, वन. ओके, सो 2 इनटू 1 लिखने की जरूरत नहीं है. सो f1 ऑफ t की वैल्यू आपको मिलती है 2 cos t माइनस 2 अपॉन माइनस t. ओके, सो दिस इज वैल्यू ऑफ f1 ऑफ t. f1 ऑफ t मतलब क्या, लाप्लास इनवर्स ऑफ दिस लॉग 1 प्लस, तो फिर आप यहां पर लिख सकते हैं व्हिच इज इक्वल्स टू लाप्लास इनवर्स ऑफ लॉग 1 plus 1 by s square. Now we substitute this value in equation number 1. Therefore, from equation 1, we get Laplace inverse of 1 by s into log 1 plus 1 by s square equals to integration from 0 to t. Laplace inverse of this function is 2 cos t minus 2 upon minus t dt. ठीक है, अब आपको जो एक्सप्रेशन प्रूव करना है इसमें तो कहीं पर भी इंटीग्रेशन की इनसाइड में t टर्म ही नहीं है, बट एज वी नो वेरिएबल्स आर इमटेरियल, सो यू मे रिप्लेस दिस t बाय सम अनदर वेरिएबल, यू मे रिप्लेस दिस t बाय u, बाय x और y, व्हाटएवर, क्योंकि ये क्या है, प्रॉपर इंटीग्रल है, ये चीज सिर्फ प्रॉपर इंटीग्रल में पॉसिबल है, इम्प्रॉपर इंटीग्रल में ये चीज पॉसिबल नहीं है. सो एज इन रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन देयर इज वेरिएबल यू, सो वी रिप्लेस दिस टी बाय यू. ठीक है, अब हम इसी इंटीग्रेशन को अपने रिक्वायर्ड फॉर्म में अगर लिखते हैं तो देखिए यहां पर हम 2 कॉमन ले लेते हैं और इस नेगेटिव से इस न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर देते हैं. So here you will get integration from 0 to t. अब ये 2 मैंने कॉमन ले लिया, negative से मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पर आपको मिलेगा 1 minus cos t. अब t को रिप्लेस करते हैं हम u से, divided by t है मतलब it is u. तो मैंने सिर्फ क्या किया है, required form में इस expression को लिख लिया है. Okay, so in this way we can prove this expression. Okay. So in this way we apply properties of inverse Laplace transform. Okay, now in next video lecture I will explain convolution theorem. Okay, so thank you very much for watching my video lecture.